स्वागत है भाई आप सभी लोगों को एक और नई वीडियो में। मेरे सामने जो है आप ये एलजी का प्यूरीफायर देख रहे हो। एक बार आप तो एक तो इसमें पानी कमा रहा है और एक आपने प्रॉब्लम इसकी सुन ली, नॉइस बहुत कर रहा है। भाई पानी कमाने का कारण है इसका ये सेडिमेंट तक इसका पानी नहीं पहुंच रहा। मतलब कि इसके जो पहले वाले इससे सेडिमेंट से पहले फिल्टर होते हैं वहीं हमारी प्रॉब्लम कहीं ना कहीं पाएगी। तो भाई हमने फिल्टर वगैरह चेक किए तो हमारा बार बार फिल्टर था, ये वाला रह गया था। तो हमने जैसे इसको खोल के देखा तो आप इसमें गंदगी देख सकते हो कितनी ज़्यादा है। और फिल्टर हम साथ में लेके आए थे भाई, आरओ की सर्विस थी इसलिए। तो फिल्टर हम इसका बदल देंगे और हमारा पानी सही आने लगेगा और हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। एक बार आप देख भी सकते हो पानी का प्रेशर अभी यहाँ पे हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।